डॉक्टर भी खांस खांस कर मर जाएंगे, पर आपको ये खांसी जुकाम का देसी उपचार नहीं बताएंगे। इस उपचार से छाती में जमा बलगम, सूखी खांसी, गले में दर्द, जुकाम सिर्फ एक दिन में खत्म हो जाएगा। सबसे पहले आपको एक खल बट्टे में लेना है थोड़ा सा अदरक, फिर एक टुकड़ा दालचीनी, एक इलायची, 3 से 4 लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर अच्छे से पीस लेना है। फिर पानी में थोड़ी धनिया डालनी है और एक टुकड़ा गुड़ लेना और जो मिक्स करके बनाया था वो डालकर उसको अच्छे से बॉयल करके पिए। 2 दिन के अंदर आपको फायदा दिखेगा। ये वीडियो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना ताकि इस सर्दी वे भी स्वस्थ रहे।